ठंडी का महीना शुरू होते ही हमारे शरीर में तकलीफ़ें शुरू हो जाती हैं। कभी कमर दर्द, कभी घुटनों का दर्द और कभी कभार सिर दर्द। तो दोस्तों, इन सारी तकलीफ़ों से छुटकारा दिलाने के लिए ही आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसे लड्डू की रेसिपी जो आप प्रतिदिन एक खाएंगे ना तो आपके सारे दर्द दूर हो जाएंगे और बच्चे तो इसे मांग कर खाएंगे। ये इतना स्वादिष्ट होता है। चलिए फिर फटाफट इसे बना लेते हैं। लड्डू बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है 200 ग्राम बादाम, 100 ग्राम किशमिश, 100 ग्राम काजू और 100 ग्राम अखरोट, और इन सबको देसी घी में भून लेंगे। तो यहाँ पर हमने लिया है आधा कप देसी घी और इसमें सारे ड्राई फ्रूट्स को डाल करके 2 मिनट तक भून लेंगे। 2 मिनट बाद किशमिश फूल चुका है और सारे ड्राई फ्रूट्स जो है वो क्रंची हो चुके हैं। तो इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसके बचे हुए जो घी है ना उसका इस्तेमाल करेंगे आटा भूनने के लिए। तो यहाँ हमने सारे ड्राई फ्रूट्स को प्लेट में निकाल दिया है और इसमें 1 कप आटा भूनेंगे। आटे को धीमी आंच पर 10 मिनट तक भून लेंगे। 10 मिनट बाद आप देखेंगे आटा भुन चुका है, इसका रंग जो है वो बदल चुका है, ब्राउन हो चुका है। इसे एक प्लेट में निकाल देंगे और फिर हम इसमें इसी कढ़ाई में चाशनी बना लेंगे। चाशनी बनाने के लिए मैंने लिया 1 कप शक्कर और आधा कप पानी। इसे एक बार अच्छी तरह से स्टर कर देंगे और अब हम इसमें मिलाएंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच सौंठ का पाउडर। इन सबको मिक्स करके चाशनी को सिर्फ 3 मिनट तक पकाना है। 3 मिनट बाद आप गैस बंद कर दीजिए और उसके बाद चाशनी चेक करिए। एकदम परफेक्ट एक तार की चाशनी बनेगी। तो यहाँ हमने गैस बंद कर दिया है और देखिए मैं चेक कर रही हूँ, एकदम परफेक्ट एक तार की चाशनी बनी है। इसे ज़्यादा गाढ़ी मत बनाइएगा, नहीं तो लड्डू नहीं बनते हैं। तो इसमें अब हमने जो ड्राई फ्रूट्स को घी में सेका था ना उसे दरदरा पीस लिया है। थोड़ा थोड़ा करके हमें यहाँ पर चाशनी में ड्राई फ्रूट्स को मिक्स कर देंगे और इसके बाद जो हमने आटा घी में भून करके रखा था वो आटा यहाँ पर मिक्स करना है। और यहाँ पर हमें ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, थोड़ा गुनगुना रहे तभी हमें लड्डू बनाना है। तो हाथ में थोड़ा सा पानी लगा लेंगे और उसके बाद छोटे छोटे बॉल्स लेकर के लड्डू बना लेंगे और इसी तरह से सारे लड्डू रेडी कर लेंगे। तो आशा करती हूँ कि आज की ये रेसिपी आपके बड़े काम की होगी। तो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब कर लेना, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना। फिर मिलेंगे एक नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।